हाँ पय आहार फल असन एक रामा। निसि भोजन एक लोक सिया रामा। करत राम हित नेम व्रत रामा। परिहरि भूषण भोग सिया रामा। कोई दूध ही पीते, कोई फलाहार करते और कुछ लोग रात को एक ही बार भोजन करते हैं। भूषण और भोग विलास को छोड़कर सब लोग श्री रामचंद्र जी के लिए नियम और व्रत करते हैं। ओ सई सई तीर बसी चले बिहाने। श्रृंग बेरपुर सब निअराने। समाचार सब सुने निषादा। हृदय विचार करई सब विषादा। रात भर सई नदी के तीर पर निवास करके सवेरे वहां से चल दिए और सब श्रृंगवेरपुर के समीप जा पहुंचे। निषाद राज ने सब समाचार सुने तो वह दुखी होकर हृदय में विचार करने लगा। ओ कारण कवन भरत बन जाई। है कछु कपट भाव मन माही। जो पे जियन होति कुटिलाई। तो कतलीन संग कटकाई। क्या कारण है जो भरत वन को जा रहे हैं? मन में कुछ कपट भाव अवश्य है। यदि मन में कुटिलता न होती तो साथ में सेना क्यों लेके चले हैं? हो जानहि सानुज राम ही मारी। करऊं अकंटक राज सुखारी। भरत राज नीति उर आनी। तब कलंकु अब जीवन हानि। समझते हैं कि छोटे भाई लक्ष्मण सहित श्री राम को मारकर सुख से निष्कंटक राज्य करूंगा। भरत ने हृदय में राजनीति को स्थान नहीं दिया, राजनीति का विचार नहीं किया। तब पहले तो कलंक ही लगा था, अब तो जीवन से ही हाथ धोना पड़ेगा। सकल सुरासुर जुरहि जुझारा। राम ही समर न जीत निहारा। का आचरजु भरत अस कहि। नहीं विष बेली अमि अफल फरहि। संपूर्ण देवता और दैत्य वीर जुट जाएं तो भी श्री राम जी को रण में जीतने वाला कोई नहीं है। भरत जो ऐसा कर रहे हैं इसमें आश्चर्य ही क्या है। विष की बेलें अमृत फल कभी नहीं फलती। ओ अस विचारि गुह गयति सन रामा। कहेउ सजग सब हो सिया रामा। हथवा सहु बोरहु तरिन रामा। कीजि अघाटा रोहु सिया रामा। ऐसा विचार कर गुह निषाद राज ने अपनी जाति वालों से कहा कि सब लोग सावधान हो जाओ। नावों को हाथ में कब्जे में कर लो और फिर उन्हें डुबा दो तथा सब घाटों को रोक दो।
हो संजोइल रोकहु घाटा, ठाटहु सकल मरै के ठाटा। सन्मुख लोह भरत सन लेऊ, जियत न सुर सरी उतरन देऊ। सुसज्जित होकर घाटों को रोक लो और सब लोग मरने के साथ सजा लो, अर्थात भरत से युद्ध में लड़कर मरने के लिए तैयार हो जाओ। मैं भरत से सामने मैदान में लोहा लूंगा, मुठभेड़ करूंगा और जीते जी उन्हें गंगा पार न उतरने दूंगा। ओ समर मरन पुनि सुर सर तीरा, राम काज छन भंगु शरीरा। भरत भाई नृप मैं जननी चूं, बड़े भाग असिपाई अमीचू। युद्ध में मरण, फिर गंगा जी का तट, श्री राम जी का काम और क्षण भंगुर शरीर, जो चाहे जब नाश हो जाए। भरत श्री राम जी के भाई और राजा, उनके हाथ से मरना और मैं नीच सेवक, बड़े भाग्य से ऐसी मृत्यु मिलती है। हो स्वामी काज करिहउँ रन रारी, जस धवलिहउँ भुवन दसि चारी। तजाऊँ प्राण रघुनाथ निहोरे, दुहूँ हाथ मुद मोदक मोरे। मैं स्वामी के काम के लिए रण में लड़ाई करूंगा और 14 लोगों को अपने यश से उज्जवल कर दूंगा। श्री रघुनाथ जी के निमित्त प्राण त्याग दूंगा। मेरे तो दोनों ही हाथों में आनंद के लड्डू हैं, अर्थात जीत गया तो राम सेवक का यश प्राप्त करूंगा और मारा गया तो श्री राम जी की नित्य सेवा प्राप्त करूंगा। ओ साधु समाज न जाकर लेखा, राम भगत महु जासु नरेखा। जाय जियत जग सो महि भारू, जननी जौबन बिटप कुठारू। साधुओं के समाज में जिसकी गिनती नहीं और श्री राम जी के भक्तों में जिसका स्थान नहीं, वह जगत में पृथ्वी का भार होकर व्यर्थ ही जीता है। वह माता के यौवन रूपी वृक्ष के काटने के लिए कुल्हाड़ा मात्र है। ओ बिगद विषाद निषाद पति रामा, सबहि बढ़ाई उछाहु सिय रामा। सुमिरि राम मांग्यहु तुरत रामा, तरकश धनुष सनाहु सिय रामा। इस प्रकार श्री राम जी के लिए प्राण समर्पण का निश्चय करके निषाद राज विषाद से रहित हो गया और सबका उत्साह बढ़ाकर तथा श्री रामचंद्र जी का स्मरण करके उसने तुरंत ही तरकश, धनुष और कवच मांगा। हो बेगहु भाईहु सजहु संजो, सुनि रजाई कदराई न को। भले ही नाथ सब कहीं सहर्षा,
एक ही एक बढ़ावई करशा। उसने कहा, हे भाइयों, जल्दी करो और सब सामान सजाओ। मेरी आज्ञा सुनकर कोई मन में कायरता न लावे। सब हर्ष के साथ उठ बोले, हे नाथ, बहुत अच्छा। और आपस में एक दूसरे का जोश बढ़ाने लगे। हो चले निषाद जोहारी जोहारी, सूर सकल रन रुचैरारी। सुमिरि राम पद पंकज पनहि, भाथि बांधि चढ़ाई निधनहि। निषाद राज को जोहार कर करके सब निषाद चले। सभी बड़े शूरवीर हैं और संग्राम में लड़ना उन्हें बहुत अच्छा लगता है। श्री रामचंद्र जी के चरण कमलों की जूतियों का स्मरण करके उन्हें भाथियां, छोटे छोटे तरकस बांधकर धनुहियों, छोटे छोटे धनुषों पर प्रत्यंचा चढ़ाई। अंगरी पहिरी कोड़ी सिर धरही, फरसा बांस सेल सम करही। एक कुशल अति ओढ़न खाड़े, कूदहि गगन मनहु छिति छाड़े। कवच पहनकर सिर पर लोहे का टोप रखते हैं और फरसे, भाले तथा बर्छों को सीधा कर रहे हैं, सुधार रहे हैं। कोई तलवार के वार रोकने में अत्यंत ही कुशल है। वे ऐसे उमंग में भरे हैं मानो धरती छोड़कर आकाश में कूद उछल रहे हों। निज निज साजु समाजु बनाई, गुहरा उतहि जोहारे जाई। देखी सुभट सब लायक जाने, ले नाम सकल सन्माने। अपना अपना साज सजाकर, लड़ाई का सामान और दल बनाकर उन्होंने जाकर निषाद राज गुह को जोहार दिए। निषाद राज ने सुंदर योद्धाओं को देखकर सबको सुयोग्य जाना और नाम ले लेकर सबका सम्मान किया। हो भाई हुलावहु धोख जनि रामा, आजु काज बड़ मोहि सिय रामा। सुनि सरोष बोले सुभट रामा, वीर अधीर न होहि भगवाना। उसने कहा, हे भाइयों, धोखा न लाना, अर्थात मरने से न घबराना। आज मेरा बड़ा भारी काम है। यह सुनकर सब योद्धा बड़े जोश के साथ बोल उठे, हे वीर, अधीर मत हो। राम प्रताप नाथ बल तोरे, करहि कटकु बिनु भट बिनु घोरे। जीवत पाऊ न पाछे धरही, रुंड मुंड मय में दिन करही। हे नाथ, श्री रामचंद्र जी के प्रताप से और आपके बल से हम लोग भरत की सेना को बिना वीर और बिना घोड़े की कर देंगे। एक एक वीर और एक एक घोड़े को मार डालेंगे। जीते जी पोछे पांव न रखेंगे। पृथ्वी को रुंड मुंडमयी कर देंगे।
सिरों और धड़ों से छा देंगे। ओ दीख निषाद नाथ भल टोलू, कहेऊ बजाऊ जुझाऊ ढोलू। एतन कहत छीक भई बाए, कहेऊ सगुनी अन्ह खेत सुहाए। निषाद राज ने वीरों का बढ़िया दल देखकर कहा, जुझाऊ लड़ाई का ढोल बजाओ। इतना कहते ही बाई और छींक हुई। शकुन विचारने वालों ने कहा कि खेत सुंदर है, जीत होगी। ओ बूढ़ू एक कहा सगुन विचारी, भरत ही मिली अनहो इहिरारी। राम ही भरत मनावन जाही, सगुन कहई अस विग्रह नाही। एक बूढ़े ने शकुन विचार कर कहा, भरत से मिल लीजिए, उनसे लड़ाई नहीं होगी। भरत श्री रामचंद्र जी को मनाने जा रहे हैं। शकुन ऐसा कह रहा है कि विरोध नहीं है। ओ सुनि गुह कहाई नीक कह बूढ़ा, सहसा करी पछिताहि विमूढ़ा। भरत स्वभाव सील बिनु बूझे, बड़ी हित हानि जानि बिनु जूझे। यह सुनकर निषाद राज गुह ने कहा, बूढ़ा ठीक कह रहा है। जल्दी में बिना विचारे कोई काम करके मूर्ख लोग पछताते हैं। भरत जी का शील स्वभाव बिना समझे और बिना जाने युद्ध करने में हित की बहुत बड़ी हानि है। ओ गहाहु घाट भट समिति सब रामा, ले उमरम मिली जाय सिया रामा। बूझि मित्र अरि मध्य गति रामा, तस तब करी हऊ आई सिया रामा। अतएव हे वीरों, तुम लोग इकट्ठे होकर सब घाटों को रोक लो। मैं जाकर भरत जी से मिलकर उनका भेद लेता हूँ। उनका भाव मित्र का है या शत्रु का या उदासीन का, यह जानकर तब आकर वैसा उसी के अनुसार प्रबंध करूंगा। हो लखब सनेहु सुभाय सुहाए, बैरू प्रीति नहीं दुराई दुराए। अस कहीं भेंट सजोवन लागे, कंद मूल फल खग मृग मागे। उनके सुंदर स्वभाव से मैं उनके स्नेह को पहचान लूंगा। वैर और प्रेम छिपाने से नहीं छिपते। ऐसा कहकर वह भेंट का सामान सजाने लगा। उसने कंद मूल फल पक्षी और हिरण मंगवाए। ओ मीन पीन पाठीन पुराने, भरी भरी भार करारहन आने। मिलन साजु सजी मिलन सिधाए, मंगल मूल सगुन शुभ पाए। कहार लोग पुरानी और मोटी पहिना नामक मछलियों के भार भर भर कर लाए।
भेंट का सामान सजाकर मिलने के लिए चले तो मंगलदायक शुभ शकुन मिले। हो देखी दूरी ते कही निज नामू, कीन्ह मुनि सहि दंड प्रणामू। जानि राम प्रिय दीन्हि असीसा, भरतहि कहेउ बुझाई मुनीसा। निषाद राज ने मुनिराज वशिष्ठ जी को देखकर अपना नाम बतलाकर दूर ही से दंडवत प्रणाम किया। मुनीश्वर वशिष्ठ जी ने उसको राम का प्यारा जानकर आशीर्वाद दिया और भरत जी को समझाकर कहा कि यह श्री राम जी का मित्र है। राम सखा सुनी संदन त्यागा, चले उतरी उमगत अनुरागा। गाव जाति गुह नाउ सुनाई, कीन्ह जोहारू माथ महिलाई। यह श्री राम का मित्र है। इतना सुनते ही भरत जी ने रथ त्याग दिया। वे रथ से उतरकर प्रेम में उमगते हुए चले। निषाद राज गुह ने अपना गांव, जाति और नाम सुनाकर पृथ्वी पर माथा टेक कर जोहार दी। ओ करत दंडवत देखते ही रामा, भरत लीन उरलाई सिय रामा। मनहु लखन सन भेंट भई रामा, प्रेम न हृदय समाई सिय रामा। दंडवत करते देखकर भरत जी ने उठाकर उसको छाती से लगा लिया। हृदय में प्रेम समाता नहीं है, मानो स्वयं लक्ष्मण जी से भेंट हो गई हो। भेंटत भरतु ताहि अति प्रीति, लोग सिहाहि प्रेम के रीति। धन्य धन्य धुनि मंगल मूला, सुर सराहि तेहि बरसहि फूला। भरत जी गुह को अत्यंत प्रेम से गले लगा रहे हैं। प्रेम की रति को सब लोग सिहा रहे हैं, ईर्ष्या पूर्वक प्रशंसा कर रहे हैं। मंगल की मूल धन्य धन्य की ध्वनि करके देवता उसकी सराहना करते हुए फूल बरसा रहे हैं। ओ लोक भेद सब भांति ही नीचा, जासु छाह छुई ले इ असीचा। तेहि भर अंक राम लघु भ्राता, मिलत पुलक परिपूरित गाता। वे कहते हैं, जो लोक और वेद दोनों में सब प्रकार से नीचा माना जाता है, जिसकी छाया के छू जाने से भी स्नान करना होता है, उसी निषाद के अकवार भरकर हृदय से चिपटकर श्री रामचंद्र जी के छोटे भाई भरत जी आनंद और प्रेम वश शरीर में पुलकावली से परिपूर्ण हो मिल रहे हैं। हो राम राम कही जे जमुहाही, तिनाहि न पाप पुंज समुहाही। यह तो राम
लाई उरलीना कुल समेत जुग पावन कीना। जो लोग राम राम कहकर जम्हाई लेते हैं, अर्थात आलस्य से भी जिनके मुंह से राम का नाम का उच्चारण हो जाता है, पापों के समूह कोई भी पाप उनके सामने नहीं आते। फिर उस गुह को तो स्वयं श्री रामचंद्र जी ने हृदय से लगा लिया और कुल समेत इसे जगत पावन, जगत को पवित्र करने वाला बना दिया। हो करम नास जलु सुर सर परई, तेहि को कहूँ शीस नहीं धरई। उल्टा नाम जपत जग जाना, वाल्मीकि भय ब्रह्म समाना। कर्म नाशा नदी का जल गंगा जी में पड़ जाता है, मिल जाता है, तब कहिए उसे कौन सिर पर धारण नहीं करता। जगत जानता है कि उल्टा नाम मरा मरा जपते जपते वाल्मीकि जी ब्रह्म के समान हो गए। ओ स्वपच सबर खस जमन जड़ रामा, पावर कोल किरात सिय रामा। राम कहत पावन परम रामा, होत भुवन विख्यात सिय रामा। मूर्ख और पामर चंडाल, शबर, खस, यवन, कौल और किरात भी राम नाम कहते ही परम पवित्र और त्रिभुवन में विख्यात हो जाते हैं। हो नहीं अचिर जो जुग जुग चली आई, केहि न दीन्हि रघुबीर बड़ाई। राम नाम महिमा सुर कहीं, सुनि सुनि अवध लोग सुख लहीं। इसमें कोई आश्चर्य नहीं है, युग युगांतर से यही रीति चली आ रही है। श्री रघुनाथ जी ने किसी को बड़ाई नहीं दी। इस प्रकार देवता राम नाम की महिमा कह रहे हैं और उसे सुन सुनकर अयोध्या के लोग सुख पा रहे हैं। ओ राम सखहि मिली भरत सप्रेमा, पूछी कुशल सुमंगल खेमा। देखी भरत कर सीलु सनेहु, भानिषाद तेहि समय विदेहु। राम सखा निषाद राज से प्रेम के साथ हाथ मिलाकर प्रेम के साथ मिलकर भरत जी ने कुशल मंगल और क्षेम पूछी। भरत जी का शील और प्रेम देखकर निषाद उस समय विदेह हो गया। प्रेम मुग्ध होकर देह की सुध भूल गया। ओ सकुच सनेहु मोद मन बाढ़ा, भरतहि चितवत एक टक ठाढ़ा। धरि धीरज पद बंदी बहोरी, विनय सप्रेम करत कर जोरी। उनके मन में संकोच, प्रेम और आनंद इतना बढ़ गया कि वह खड़ा खड़ा टकटकी लगाए भरत जी को देखता रहा। फिर धीरज धरकर भरत जी के चरणों की वंदना करके प्रेम के साथ हाथ जोड़कर विनती करने लगा। कुशल मूल पद
पंकज पेखी, मैं तिहु काल कुशल निज लेखी। अब प्रभु परम अनुग्रह तोरे, सहित कोटि कुल मंगल मोरे। हे प्रभु, कुशल के मूल आपके चरण कमलों के दर्शन कर मैंने तीनों कालों में अपना कुशल जान लिया। अब आपके परम अनुग्रह से करोड़ों कुलों पीढ़ियों सहित मेरा मंगल कल्याण हो गया। राम सिया राम, जय जय राम।